और गुणवत्ता की जब बात आई, मैं वही सरकार से जानना चाहता हूं कि जो ड्रग्स यहाँ से भारत से हम दूसरे प्रदेशों में भेजते हैं, उसकी गुणवत्ता को लेकर सरकार का क्या मापदंड है? क्योंकि बीच में ये भी खबर आई है कि जो खांसी की जो दवाई है जो अफ्रीका में गए हैं, उसको लेकर बहुत से चिंता व्यक्त की गई है। बहुत से वहाँ पे गलत पदार्थ पाए गए हैं, कुछ कदम सरकार ने शायद लिए भी हैं। तो गुणवत्ता को लेकर ऐसी खबर जो आई है खांसी के दवाई को लेकर, सरकार इस पे क्या कर रही है, मैं मंत्री महोदय से जानना चाहूँगा।